बड़ा चाप खोल लिया अपना, ये बनाते बनाते है मुझे यही लग रहा है। पहले तुम्हें 10 लाख का लाइसेंस बनवाना पड़ेगा इसके लिए, फिर चलेगा काम आपका। हाँ चाप तो आएगा बस।
मलंग के साथ। मैंने ऐसे देखा मैंने रिपीट है क्या यार? अबे नहीं ये भूल गया यार।
हमें काम देखते आए, चल रहा है काम पे वहाँ पे फ्लैट पे होना काम कब लेके आया? वो गया था क्या? फोन आया था उसका। तो आप तुझे बता के कर रहा है काम में थोड़े थोड़े करके 1 लाख रुपए दे। ये काम रोक तो नहीं जाएगा। अब वो कुछ करेगा यार बीच में
किसी से आइंदा ये रखिए तो हो जाएगी। हाँ ये इतना वक्त यार बोतल ले आओ। ये खुली हुई थी खुली। टैंकी से आने वहाँ जाके टैंकी ले ली देखिए खुली रह गई है।
Bawahnya, saya bawahnya. Ikut dia, sila. ठीक है वो है मुल्तान का
Dalam kamar dia kau baca. Kalau kau nak apa, gol, tidak di gol. आज शुरू की थी आदि नहीं बड़े चाह यहाँ में आपके छोटे हैं ये बड़े कैमरे वो ना तो अंदर हो यार सगान भाई सादा पानी तू खा ला प्याज वाल अनुरोध है वांडे यार तू थोड़ा नहीं खाना नहीं का है लगी नहीं लगी
इंडिया के लायक बड़े ज्यादा मिले नहीं आराम से berubah tuh. Mobil. Setelah awal dia Imran Khan takrim kan ya kau mana kita akan nak untuk itu aja kita khas lagi. Ini saya tetap dengan mana? Saya coba lihat ya ruangnya kan. Gimana ya kan? Siap. Halo. वो तो डीएच है अब तो ज्यादा दे क्या नहीं दूंगा ज्यादा सारी डीएच किरो में मैं तमाम पकिया टिका सारी डीएच सामने बाप का नाम है ना ते प्लान ना लेने चलो बाप तो सेम थी होता है उन्हें सारे गाल पाया कर दिखा मैं समझा वो बड़ी ढोक है ये वो तो पत्रकारी तालु भाई शौक दी भाई ये और पकड़ा चार